ये काटकर मैडम का घर यही कहीं होगा। बनी, सोफे पर जूस गिराकर तूने मैडम का मूड खराब कर दिया। हाँ, कुर्सी पर जूस गिराना चाहिए था। अरे मैं जूस गिरा नहीं रहा था, पी रहा था। कहीं भी गिरता मैडम तो गुस्सा करती ही ना। मिस काटकर का घर यही है? हाँ यही है। उनके लिए एक पार्सल है। सूटकेस? नहीं, शोकेस है। सूटकेस देखकर इतना हैरान होने की क्या बात है? बहुत सुंदर सूटकेस है, इसको देखकर मैडम का मूड अच्छा हो जाएगा। मैं देकर आता हूँ। नहीं, मैं दूंगा। मैं दूंगा। मैं दूंगा। मैं नहीं, मैं नहीं मैं। ये क्या कर दिया? वही जो तूने किया था, मैडम को गुस्सा दिलाने वाला काम। कोई शक? पोपट, मुझसे गलती हुई थी, समझा? तो हमने भी तो कोई जानबूझकर नहीं तोड़ा, समझा? अरे हनी के भाइयों, आपस में लड़ना बंद करो और अब आगे क्या करना है वो सोचो। मैडम के देखने से पहले हमें सूटकेस को ठीक कर देना चाहिए। लेकिन हम कैसे सूटकेस को ठीक करेंगे? मेरा मतलब है सूटकेस को कहीं और ले जाकर ठीक करवाना चाहिए। मैडम के पास ही ले जाते हैं, वो नाराज नहीं होंगी। पहली बार थोड़े ही चीज तोड़ी है हमने। मैडम पहले ही बनी के जूस गिराने की वजह से गुस्से में है। अगर नया सूटकेस टूटा हुआ देख लिया तो भड़क जाएंगी। कोई शक? हाँ, मैडम को और गुस्सा नहीं दिलाना चाहिए। गुस्सा सेहत के लिए ठीक नहीं होता। तो फिर जल्दी चलो, इस सूटकेस को ठीक करवाते हैं। ये टूटा सूटकेस मैडम को दिखना नहीं चाहिए। ये क्या है? छोटे भाई, तूने कहा था ना सूटकेस मैडम को दिखना नहीं चाहिए। तो कुएं में फेंक दिया। अरे मैडम को सूटकेस नहीं मिला तो वो शॉप पर पूछेंगी नहीं। हाँ, पर तब तक तो गुस्सा ठंडा हो जाएगा ना। पर उनको पता चल जाएगा ना कि सूटकेस लड़के ने हमको दे दिया था। बहस बाद में कर लेना, सूटकेस निकालो वरना खराब हो जाएगा। ऐसा करते हैं, मैं बाल्टी में बैठकर नीचे जाता हूँ, तुम लोग रस्सी पकड़ो। बनी! बाल्टी गिर गई, दूसरी बाल्टी लानी पड़ेगी। बनी भी गिर गया, दूसरा बनी भी लाना पड़ेगा। गधे, इसी बनी को निकालेंगे। कहीं से बाल्टी लेकर आ, जल्दी। कोई शक? मेंढक के कुएं में घुसपैठ। अरे अनपढ़, मेंढक का कुआं नहीं, कुएं का मेंढक होता है। ज्ञान बांट रहा है। हाँ, फ्री ज्ञान है, ले ले, ताकि किसी और के सामने हंसी ना उड़े। गधे, हमारे इलाके में आकर हमारी ही बेइज्जती कर रहा है। दोस्तों, आज एक बिल्ला आया है, कल पूरी टीम आएगी। इसको ऐसा सबक सिखाओ कि ये बाहर जाकर कहे कहीं भी जाना पर इस कुएं में मत जाना। भाई साहब, थोड़ी देर के लिए बाल्टी देंगे? क्या बाल्टी? दिखता नहीं, मैं नहा रहा हूँ। नहा लिए, अब ले जाऊं? मैं तो नहा लिया, अब तुझे धोऊंगा। रुक। कुएं से बाल्टी ले लेना।
इतना टाइम लग गया, बाल्टी बना रहा था क्या? नहीं, बनी बनाई मिल गई। अरे जल्दी करो, ये मेंढक मुझ पर अटैक कर रहे हैं। वाह, सूटकेस मिल गया। गधे, अब कोई बेवकूफी मत करना। ओके छोटे भाई। सूटकेस पकड़ो। अरे ये मैं कहाँ जा रहा हूँ? इससे पहले कि डॉक्टर भालू को टूटा हैंडल दिखे, सूटकेस वापस लेना पड़ेगा। चलो, इधर आओ, मुझे बचाओ। बचाओ, मुझे चक्कर आ रहा है। ये सूटकेस कहीं ठुक जाएगा, मेरे दिमाग का चूल्हा फूक जाएगा। कोशिश करोगे तो ये रुक जाएगा। इधर आओ। बच गए। कम से कम डॉक्टर भालू को पता नहीं चला कि सूटकेस का हैंडल टूटा हुआ था, वरना वो मैडम को जरूर बता देते। हाँ, अब हम सेफ हैं। अब चलकर इसे ठीक करवा लेते हैं। साहब, एक से छुटकारा मिलता है तो दूसरी मुसीबत आ जाती है। कोई शक? खन्ना साहब तो सूटकेस के टूटने की बात मैडम को जरूर बता देंगे और मैडम नाराज हो जाएंगी। खन्ना साहब ने अभी हमारा सूटकेस नहीं देखा है। मैं पास जाते ही सूटकेस को धकेलूंगा। सब सूटकेस पर बैठ जाना और हम भाग जाएंगे। ओए पुत्र, तुम सब ये अरे सुनो, ये सूटकेस। चुपचाप सूटकेस पर बैठ। भय झटका देगी तो रस्सी टूट जाएगी। मेरा सूटकेस वापस दो, वरना बस छूट जाएगी। पिज्जा नहीं बनाना तो बेस क्यों ले जा रहे हैं? ये सब मेरा सूटकेस क्यों ले जा रहे हैं? ये खन्ना साहब हमारा पीछा क्यों कर रहे हैं? मैं वही तो बोल रहा था, हम उनका सूटकेस ले आए। बनी रोक, हमें अपना सूटकेस लेना पड़ेगा। कोई शक? अरे इसमें कोई ब्रेक है जो रोक लूंगा। रस्सी पकड़ो, पैरों से ब्रेक लगाओ। आधी रात में क्यों जाग रहे थे? मेरा सूटकेस लेकर क्यों भाग रहे थे? वो हमको लगा हमारा सूटकेस है। ओ यार, तुम्हारा भी होता तो भाग क्यों रहे थे? लेट हो गए थे। ये सूटकेस मैडम की मम्मी तक पहुंचाना था। वो देखिए, मैडम की मम्मी का घर। ओ यार, सुखी की पिगी बैंक तोड़वा दी। तुम लोगों ने मेरी बस छोड़वा दी। बनी, तेरे बहाने की वजह से हम बच गए और सूटकेस छुपाने की जगह भी मिल गई। सूटकेस ठीक करवाना है, छुपाना नहीं है। कोई शक? पता है, पर सूटकेस लेकर घूमने में पकड़े जाने का खतरा है। ये सूटकेस हम मम्मी जी के पास रखवा देते हैं और सूटकेस ठीक करने वाले को ले आते हैं। गुड आइडिया। अरे चुन्नी तुम। बनी, मम्मी जी बनी, इनका चश्मा फिर गायब है। कोई शक? फिर भी मैं तुम्हें पहचान गई तोताराम। अंदर आओ। मैडम आप? हाँ, तो इसमें हैरानी की क्या बात है? क्या मैं अपनी मम्मी के घर नहीं आ सकती? अरे बेटी, तू है? हाँ? मैं इतनी देर से समझ रही थी कि पड़ोस वाले पाठक जी की बेटी है। ओहो, मम्मी आप भी ना, प्लीज आप ना चश्मा लगाया करो। हाँ, अरे सूटकेस आ गया। हाँ, पर हाँ, मम्मी वो क्या है ना कि मौसी के घर जाने के लिए आपका नया सूटकेस मंगवाया था। ओहो, अच्छा हुआ बच्चों जो तुम इसे यहाँ लेकर आ गए। लाओ दो।
ओह, ऐसे क्या देख रहे हो एक दूसरे को? क्या हुआ? क्या कोई प्रॉब्लम है? नहीं, और सूटकेस का हैंडल भी नहीं टूटा है। क्या? कुछ नहीं, आपको तो पता है ना कि ये बेवकूफी की बातें करता है। कोई शक? अरे पोपट, इस बार मैंने दिमाग लगाया है। मैडम को पता नहीं चलने दिया कि हमसे हैंडल टूट गया है। सॉरी मैडम। अब वो सूटकेस आपको देने के लिए घर के अंदर ला रहे थे और खींचातानी में हैंडल टूट गया। कोई शक? मैडम, हम कोई शैतानी नहीं कर रहे थे। हाँ, हम तो इसको ठीक करवाने ले जा रहे थे। ओहो मेरे बच्चों, इसमें इतना घबराने की क्या बात है? अरे चीजें तो टूटती ही रहती हैं। हैंडल ही तो है, सुधर जाएगा, और बाकी जो गंदगी है वो तो धुल जाएगी। तो आप नाराज नहीं है? नहीं, बल्कि मैं तो खुश हूँ कि तुमने सब कुछ सच सच बता दिया और बिगड़े हुए काम को सुधारने की कोशिश कर रहे हो। इसलिए तो तुम सब मुझे इतने प्यारे हो। मैं समझ गया मैडम, गलती हो तो बता देना चाहिए। जैसे मैंने गलती से मम्मी जी के चश्मे पर पैर रखकर उसको तोड़ दिया है, पर मैं बता रहा हूँ तो आप नाराज नहीं होंगी, है ना? हनी, ओए माँ, आप तो नाराज हो गई। हाँ, कुछ भी तोड़ देते हैं, मम्मी जी का चश्मा नहीं तोड़ना था। हैं? ये आम की पेटी रास्ते में किसने रखी? आहा,